हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में आपको बताऊंगा लेटर आई का आवाज़, यानी लेटर आई का उच्चारण कब क्या होगा। तभी आप अंग्रेजी पढ़ने के लिए, लिखने के लिए और उच्चारण करने के लिए सीख जाइएगा, तो आप बोलने के लिए भी सीख सकते हैं। चलिए तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए। और अभी तक आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि मैं इस तरह का और अच्छे से अच्छे वीडियो बनाकर लाता रहूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए ये रूल क्या कहता है, आप ध्यान से देखिए। आई से शुरू होने वाला वर्ड या दो कॉन्सोनेंट के बीच में आने वाला आई का आवाज़ ई होता है। जैसे देखिए आई से यहाँ शुरू हुआ, या आई के बाद वर्ड या दो कॉन्सोनेंट के बीच, दो कॉन्सोनेंट के बीच, ये भी कॉन्सोनेंट है, दो कॉन्सोनेंट के बीच में आई है। देखिए ध्यान से देखिए, दो कॉन्सोनेंट के बीच में आई है या शुरू में भी आई रहेगा तो उसका आवाज़ हमेशा आपको ई बोलना है। जैसे देखिए इन, बिल, किल, फील, हीट, कीट, इंक, फील, हील, ड्रिल, फीट, बीट, लिंक, लीप। आगे देखिए इल, विल, पील, वीट, सीट, सिंक, सिंक, सीप। तो चलिए अगला रूल बताते हैं। पहला रूल क्या कहता है, आई के बाद आने वाला कॉन्सोनेंट के तुरंत बाद ई हो। क्या हो, आई के बाद आने वाला कॉन्सोनेंट यानी व्यंजन के बाद तुरंत ई हो तो आई का आवाज़ क्या होगा, आई होगा। जैसे देखिए इसको क्या पढ़ेंगे, बी के पढ़ेंगे कि बाइक, बाइक, लाइक, माइक, हाइक। जैसे हिंदी भी लिख के दिखा देते हैं, बाइक, इसको क्या पढ़ेंगे, बाइक, इसको क्या पढ़ते हैं, बाइक, बाइक, बा आ रहा, क्या आ ई आ रहा, बाइक, लाइक, माइक, फाइल, राइस, डाइस। यहाँ देखिए फाइल, काइट, नाइन, वाइन, वाइप, चाइल्ड और नाइस। यहाँ देखिए माइन, लाइन, वाइड, माइस, राइप, क्राइम और पाइप। जहाँ भी आपको देखिए आई के बाद आने वाला कॉन्सोनेंट, यानी आई के बाद कॉन्सोनेंट आया उसके तुरंत बाद आई, देखिए आई सब में आ रहा है, उसके बाद कॉन्सोनेंट, फिर तुरंत बाद ई आ रहा है। तो इस प्रकार से जहाँ भी आपको मिलेगा उसको क्या पढ़ेंगे, उसका आवाज़ हमेशा आप निकलिएगा आई। तो सबका आपको इस प्रकार पढ़ना, बाइक, लाइक, माइक, हाइक। तो चलिए अगला रूल बताते हैं। तो देखिए अगला रूल क्या कहता है, आई के बाद आने वाला कॉन्सोनेंट के जगह, कॉन्सोनेंट नहीं, कॉन्सोनेंट आर हो। क्या हो, कॉन्सोनेंट की जगह आर हो के तुरंत बाद ई हो तो आई का आवाज़ आय होगा। जैसे देखिए आपको भी इसको समझना, आई के बाद आने वाला कॉन्सोनेंट नहीं, कॉन्सोनेंट में क्या हो, आर हो, कॉन्सोनेंट में क्या हो, आर हो के तुरंत बाद ई हो तो आई का आवाज़ आय होगा। जैसे देखिए डायर, क्या है, आई है, आई यहाँ पे देखिए क्या है, आई है, आई के बाद क्या है, कॉन्सोनेंट, कौन सा कॉन्सोनेंट है, आर है, आर है, आर के बाद की है ई है, तो इसका आवाज़ क्या होगा, आय होगा। जैसे देखिए डायर, इसमें आ मिलल है, क्या मिल, आय मिलल है। जैसे डायर, डिजायर, अंपायर, वायर, मायर, अस्पायर, एक्सपायर, एम्पायर। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो चलिए अगला रूल बताते हैं। तो देखिए इसका कुछ एक्सेप्शन भी है, जिसे अपवाद कहते हैं। हर रूल का कुछ ना कुछ अपवाद होता है। जैसे उसमें क्या था, आई के बाद आने वाला कॉन्सोनेंट के तुरंत बाद ई हो, क्या हो, ई हो। जैसे देखिए फिर से एक बार बता देते हैं, क्या है, बी आई के, क्या इसको पढ़ेंगे, बाइक। देखिए आई के बाद तुरंत कॉन्सोनेंट के बाद तुरंत ई हो तो उसका आवाज़ क्या होता है, आई होता है। उसी प्रकार देखिए कुछ इसका एक्सपेक्शन है, जो ई नहीं भी रहेगा तो उसका भी आवाज़ आई ही होगा। जैसे देखिए यहाँ क्या आई है, आई के बाद कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट के तुरंत बाद ई नहीं है, कि इस आठों जितना है इसमें ई नहीं है, तो फिर भी उसका आवाज़ क्या होगा, आई ही होगा। जैसे देखिए हाइंड, इसको क्या पढ़ेंगे, हाइंड, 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 ब्लाइंड, फाइंड, बाइंड, क्या पढ़ेंगे, बाइंड। देखिए आई है, आई के बाद तुरंत कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट के बाद लेकिन क्या नहीं, ई नहीं है। यहाँ पे ई है लेकिन यहाँ पे ई नहीं है, तो फिर भी क्या उसका आवाज़ होगा, आई होगा। बाइंड, बिहाइंड, कराइंड, माइल्ड और चाइल्ड। तो आशा करते ये वीडियो आपको अच्छा लगा। तो चलिए अगला रूल
देखिए अगला रूल क्या कहता है, कॉन्सोनेंट प्लस आई आर, फिर एक कॉन्सोनेंट हो तो उसका आवाज़, आई का आवाज़ क्या होगा, ओ होगा, आई का आवाज़ ओ होगा। आई आर रहेगा तो उसके बाद कॉन्सोनेंट रहेगा तो उसका आवाज़ क्या होगा, ओ होगा, आई का आवाज़ ओ होगा। जैसे देखिए कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट के बाद क्या है, आई आर, इसमें भी आई आर है, देखिए सब में आई आर रहेगा, आई आर, इसमें भी आई आर आई आर आई आर। उसके बाद फिर कॉन्सोनेंट हो तो उसका आवाज़ हमेशा आई का आवाज़ ओ होगा। जैसे देखिए बर्थ, मर्थ, स्कर्ट, शर्ट, गर्ल और फर्स्ट। तो जहाँ भी आपको ऐसा वर्ड मिले पहले कॉन्सोनेंट हो, कॉन्सोनेंट से आई आर जुड़ा हुआ हो, उसके तुरंत बाद फिर कॉन्सोनेंट हो तो उसका आवाज़, आई का आवाज़ क्या होगा, अ होगा। तो आपको ये ध्यान में हमेशा रखना है। तो चलिए अगला रूल बता। तो देखिए फ्रेंड, आई का एक आवाज़ और ये होता है, आई के साथ जब भी आपको भी मिले तो उसका आवाज़ आइब होता है, उसका आवाज़ आइब होता है। यानी जहाँ भी आपको आई मिले, आई के बाद भी मिले तो उसका आवाज़ हमेशा आपको क्या बोलना है, आई बोलना है। जैसे देखिए यहाँ आई के साथ क्या जुड़ा है, भी जुड़ा है, सब में देखिए आई के साथ भी, आई के साथ भी जुड़ा हुआ है, आप ध्यान से देख भी सकते हैं। सभी में देखिए आई के बाद जहाँ भी आपको भी मिले उसको आई बोलना है, आई। देखिए आई के बाद भी मिला है, आई के बाद जहाँ भी आपको आई प्लस भी रहे तो उसको बोलना है आई। जैसे इम्प्लूसिव, इवेसिव, एट्रैक्टिव, कैपेटिव, फेस्टिव, एग्रेसिव, ऑक्टेटिव, रिसेटिव, असर्टिव और पेसिव, इंसेक्टिव और कर्सेविव। तो चलिए आई का अगला रूल देखते हैं। देखिए अगला रूल क्या कहता, आई का कुछ ऐसा आवाज़ है जिसका आवाज़ ई भी होता है, यानी बड़ा ई, यानी बड़ा ई। जैसे देखिए यहाँ आई है, यहाँ भी आई है, यहाँ भी आई है तो उसका आवाज़ क्या है, बड़ा ई है। यहाँ भी आई है, यहाँ पे, तो इसको क्या पढ़ेंगे, कसिनो, क्वारंटीन, रेजिन, सबमरीन, इसको मरीन। तो आई का आवाज़ क्या है, आई का आवाज़ बड़ा ई है। ऐसे बहुत ही कम वर्ड है, इसको आप प्रैक्टिस के जरिए ही सीखना पड़ेगा। तो चलिए इसको आप ध्यान से देखिए। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना, और आप चैनल पर नया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि आपको इंग्लिश का वीडियो हमेशा के लिए मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।